देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए। यहाँ पे डेट से आपको पता चल जाएगा हमारी सॉकर कितने दिन बना है। यहाँ पे दिखाइए, देख लीजिए दोस्तों। यहाँ पे लाया जाता है लाइन में रख के, देख लीजिए स्प्रिंग पूरा दब जाता है तो इस तरह से लाइन से। नमस्कार, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों। तो जितने भी भाई के पास बाइक है ये वीडियो जरूर देखें क्योंकि बहुत ही काम आने वाली है आपको। इसके पे अगर गाड़ी जाती है खट खट की आवाज आती है, डबल सीट ट्रिपल सीट बैठने पे आवाज आती है, तो क्या चीज का आवाज आता है और क्या प्रॉब्लम रहता है वो सारा चीज बताएंगे दोस्तों। तो पहले आपको देखिए यहाँ पर दिखाते हैं, पहले यहाँ पर जगह से देख लीजिए आप लोग। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, सिर्फ जो है या सॉकर जो है स्प्रिंग पे चल रही है, जिसकी वजह से क्या होता है जब भी आप गाड़ी चलाते हैं या ब्रेकर आता है या खड्डा आता है तो खट से आवाज करता है और आप सोचते हैं गाड़ी रोके कि कहाँ से आवाज आ रहा है। तो यहाँ ये सॉकर से आ रहा है, सॉकर बैठ गया है। और देखिए कैसे जंपिंग करेंगे तो देखिए किस तरह से जंपिंग करता है। देखिए, ये देखिए, ये देखिए, एकदम आसानी से दब जा रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर सॉकर कैसे रिपेयर होता है, क्या खर्चा गिरता है, क्या क्या इसमें सामान लगता है, वो सारा चीज आपको बताएंगे दोस्तों। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करिएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है दोस्तों। क्योंकि खड्डे में जब गाड़ी जाती है, आप बहुत जगह जाते हैं, आपको क्या खर्चा गिर जाता है, लूट भी लेते हैं बहुत सारे लोग। इसमें बताएंगे आपको क्या क्या चेंज होता है, प्रोसेस क्या है, सारा चीज आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप। तो आइए बिना टाइम गवाए सारा चीज बताते हैं दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, सॉकर हमारा निकल गया है और आइए रेड अभी निकलेगा, रेड कटा है कि नहीं कटा सारा चीज आपको दिखाएंगे। और स्प्रिंग का देखिए, स्प्रिंग पे खाली गाड़ी चल रही थी जिसकी वजह से खटखट आवाज आ रहा था। तो यहाँ मशीन में लगेगा और खुलेगा यहाँ पर दोस्तों। यहाँ पर से आप लोग देखते जाइए, यहाँ पर मशीन जो है घूम रहा है और यहाँ सॉकर हमारा निकल रहा है। देखिए, तो यहाँ पे सारा प्रोसेस आप लोगों को बताएंगे दोस्तों। और चैनल पे नए रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि बाइक से स्कूटी से रिलेटेड नए नए वीडियो आप लोगों को मिलते रहता है। बहुत से भाई सॉकर के बारे में जानकारी नहीं रहता है, सॉकर सही से बनवाते नहीं है, चलाते रहते हैं जिसकी वजह से रेड बीटी भी कट जाता है और गाड़ी पे बहुत इफेक्ट पड़ता है। यहाँ पर देखिए सॉकर सारा पार्ट निकल जाएगा। अब देखिए इसमें क्या क्या चेंज होता है। ये देखिए दोस्तों, ये एडजस्टिंग है जो सॉकर को हाई करता है, आप तो देखते ही है। ठीक है, सारा चीज़ निकल गया, वाइसर फाइसर सब चीज़ खुल चुका है। यहाँ पे सारा चीज़ निकल चुका है दोस्तों। अब यहाँ पहले नट को खोल लिया जाएगा, उसके बाद रड निकलेगा दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पर देखिए, इसको इसी तरह से ठोक के खोलना पड़ता है नट खोलने के बाद। और टोटली आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे दोस्तों कैसे सॉकर बनता है, सॉकर में क्या क्या सामान लगता है, वो सारा चीज़ आपको बताएंगे वीडियो के माध्यम से। और जो कि देखिए इसको कैसे निकाला जाता है, कितना हार्ड काम रहता है, सब चीज़ आपको दिखाते हुए बताते हुए। तो यहाँ पर देखिए ठोकना पड़ता है क्योंकि निकलने के लिए। तो यहाँ पर ठोका जा रहा है, देखिए निकल गया है हमारा जो सॉकर का रड होता है दोस्तों। ये रड है जो कट चुका था, अभी रड दोनों चेंज होगा। देखिए इधर का भी रड निकला हुआ है और रड दिखाते हैं आपको थोड़ी देर में कैसा रड कट जाता है। देखिए पाइप को पहले सीधा करना पड़ता है दोस्तों जिससे कि बैठने में दिक्कत ना हो, क्योंकि जब ठोक के निकालते हैं तो पाइप में देखिए टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है तो फिर बैठाने में फिटिंग करने में दिक्कत होता है। इसके लिए इसको भाल भी बोल सकते हैं, आपके ऊपर है भाल। ये जो मेन जो काम करता है दोस्तों सॉकर के अंदर, ये भाल ही काम करता है। बहुत से भाई को पता नहीं होगा। और देखिए इसके अंदर वाइसर रहता है 4-5, और वाइसर कटने की वजह से सॉकर काम नहीं करता है। देखिए वाइसर, देखिए सारा वाइसर निकल चुका है आपके सामने। और देखिए वाइसर सारा चेंज होगा दोस्तों इसमें। अभी कटा हुआ वाइसर भी आपको दिखा देते हैं। और इसके देखिए बैठा रहे हैं यहाँ पे, और लगने के बाद सारा चीज़ देखिए इसको भाल को बैठाया जा रहा है। इसमें एक सुराग रहता है दोस्तों, वो जाम नहीं होना चाहिए। अगर जाम रहेगा, अभी देखिए लॉक कर रहा है खिले से, और सुराग जो है दोस्तों इसको जो खुला रहना चाहिए। अगर जाम रहेगा तो उसमें क्या है कि आपका जो है कंप्रेशर बराबर नहीं बनाएगा, जिसकी वजह से क्या है फिर से आपका सॉकर बनाना पड़ जा सकता है। देखिए सुई की मदद से देखिए उसका छेद जो है खुल रहा है। तो यहाँ पर इसी तरह से आपको जो है इसका छेद जो है साफ दिखना चाहिए। सुई की मदद से इसको साफ करना पड़ता है। देख लीजिए, इसको बोलते हैं भाल, सॉकर का भाल है ये। और ये देखिए दोस्तों रड जो है पहले वाला देखिए कट चुका है, पुराना वाला। और ये देखिए नया रड कैसा रहता है, देख लीजिए दोस्तों, ये नया वाला रड है यहाँ पर। और रड की फिटिंग हो रहा है, तो सारा चीज़ जो है आपको सामने दिखा रहे हैं। और दोस्तों वीडियो देखने के बाद आपको कैसा लगता है कमेंट करना ना भूलें। ज़रूर बताएं कमेंट में कैसा है, और भी कोई जानकारियाँ चाहे तो बता सकते हैं। अब देखिए सारा वाइसर लगेगा, फिटिंग होगा दोस्तों यहाँ पे। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, पारा पारी वाइसर लग रहा है स्प्रिंग के बाद। यहाँ पर देखिए एक वाइसर लग चुका है, दूसरा वाइसर लग रहा है। अब डालिए फटाफट,
नए वाले में रड में फिट हो रहा है यहाँ पर। तो ये देखिए दोस्तों नट टाइट हो रहा है, या टाइट हो गया है। ये देखिए दोस्तों सॉकर बन रहा है। खाली वहाँ का चलते सब वही बात है सर, तो वही तो वहाँ वहाँ का ज़्यादा बन गया। सॉकर यहाँ पे अब रेडी होने वाला है दोस्तों, तेल व्हील डलाएगा उसके बाद कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत आ गया दोस्तों, माइक जो है मेरा बैटरी डाउन हो गया था, तो यहाँ पर देख लीजिए चार्ज में लगा दिए हैं माइक को, और डायरेक्ट आप बोल रहे हैं तो थोड़ा सा आवाज़ में थोड़ा सा डिफरेंट आया होगा, उसके लिए सॉरी। तो आप लोग कंफ्यूज ना हो, कभी कभी माइक में प्रॉब्लम आने की वजह से माइक का जो है बैटरी डाउन हो जाता है, चार्ज नहीं किए रहे दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए अभी तेल डला रहा है, देखिए ये देखिए दोस्तों इसमें तेल डाल गया है, इस तरह से तेल भर जाएगा और यहाँ पे ये लग जाएगा, देख लीजिए। ये देखिए दोस्तों फिटिंग हो चुका है, तेल डला गया है। देखिए दोस्तों इस तरह से अब फिटिंग होगा यहाँ पर। अब इस तरह से बैठ चुका है, देखिए कंप्रेसर कितना टाइट हो गया है रड नया लगने के बाद। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए अब जाके कंप्रेसर एकदम पाका पक बन रहा है दोस्तों। ये देखिए तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए सॉकर इस तरह से बनता है, सारा चीज़ जो है प्रोसेस आपको सही से बता रहे हैं। अब इसको पाइप किया जाएगा इसका वाइसर लगने के बाद यहाँ पर, और फिर गाड़ी में आपको दिखाते हैं दोस्तों कैसा जंपिंग है इसका। पहले सिर्फ स्प्रिंग पे चला रहे थे, खाली ये स्प्रिंग जो है इस पर खाली सॉकर चल रहा था, गाड़ी चल रहा था। बताइए स्प्रिंग पे कितना जंपिंग, जब भी गड्ढे में जाएगा उठा के फेंक देगा, इस तरह से हो रहा था। अब देखिए इस तरह से सॉकर बन जाता है दोस्तों, सारा प्रोसेस आपको दिखा दिया। अगर रड आपका ख़राब रहता है तो रड चेंज हो जाता है, यहाँ पे आपको समझ लीजिए। इसी को रड कहा जाता है, इसी को रड बोलते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे। अब देखिए किस तरह से पाइप किया जा रहा है इसको, देखिए लॉक करा जा रहा है। ये देखिए इस तरह से वाइसर डाल के लॉक कर दिया जाता है। अब इसी तरह से लॉक हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, और उसके बाद फिर गाड़ी में सब स्प्रिंग लगेगा। ये इस तरह से पैक, कम ताकत ले। ये देखिए दोस्तों सॉकर कैसा सॉफ्ट बना, देखिए किस तरह से बना। अरे वाह, देखिए कैसा जंपिंग करेगा अभी। देखिए दोस्तों तो यहाँ पे हमारा देखिए पूरा कंप्लीट हो गया है, अब स्प्रिंग लगना बाकी है दोस्तों। तो देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे गारंटी वाला जो डेट होता है ये डालना बहुत ज़रूरी रहता है। 6 महीने का गारंटी होता है दोस्तों। जब भी आप सॉकर बनाने जाते हैं कहीं भी तो आपको 6 महीने की गारंटी मिलती है। अगर इसके बीच अगर ख़राब हो जाता है तो इसको फिर से आप फ्री में रिपेयर करवा सकते हैं। इसके वजह से यहाँ पे देखिए 3 तारीख सारा चीज़ डला जाएगा, आपको दिखाएंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए किस तरह से काटी से एकदम बनाया जाता है दोस्तों। देख लीजिए एक काटी का जो खिल्ला होता है उससे देखिए डेट लिखा रहा है यहाँ पर, और यहाँ पे अपनी पहचान दे देंगे दुकान का, जिससे कि सॉकर आप ये जो बनाए हैं पहचान लेंगे। यहाँ पे निशान बनाने के बाद आपको जो है दिखाते हैं, देखिए कैसे किस तरह से बन रहा है दोस्तों। यहाँ पर ये देखिए डेट कैसे डला रहा है। 6 महीने की गारंटी आपकी रहती है दोस्तों। यहाँ पे डेट से आपको पता चल जाएगा हमारी सॉकर कितने दिन बना है। यहाँ पे दिखाइए, देख लीजिए दोस्तों। यहाँ पर देख लीजिए इस तरह से डेट डाला रहेगा 24 पहला महीना 2025। यहाँ पर देखिए BRT, ये दुकान का मतलब पहचान है इनका। यही चीज़ आएगा सब में कि जब भी सॉकर बनेगा 6 महीने गारंटी रहेगी दोस्तों। ये देखिए दोस्तों स्प्रिंग यहाँ पे देखिए कैसे फैलाया जाता है लाइन में रख के, देख लीजिए। स्प्रिंग पूरा दब जाता है तो इस तरह से लाइन से फैलाया जाता है। देखिए ये देखिए कितना बड़ा हुआ है, देख लीजिए। ये देखिए अब इसकी बारी है। या अब चलने में दोस्तों बहुत ज़बरदस्त लगेगा, पूरा सॉकर लगेगा एकदम उठा हुआ है। पहले गाड़ी दबा दबा सा लगता था, अब देखिए सॉकर जो है एकदम पूरा हैवी रहेगा, एकदम चलने में मज़ा आएगा दोस्तों। देख लीजिए दोस्तों किस तरह से काम होता है। देख लीजिए सॉकर देख लीजिए लेवल पे आ चुका है। अभी इसको थोड़ा सा और फैलाना पड़ेगा, छोटा बड़ा नहीं रहना चाहिए, एकदम सेम साइज आना चाहिए स्प्रिंग का। देखिए आ गया ना, सेम पे आ गया यहाँ पर। दोस्तों अब यहाँ पे सारा चीज़ फिट होगा कंप्लीट, तो यहाँ पे डालते जाइए स्टेप बाय स्टेप। ये देखिए पहले एडजस्टिंग जाएगा, उसके बाद देख लीजिए वाइसर आपका जा रहा है, फिर देख लीजिए एक कवर जाएगा दोस्तों। फिर देखिए यहाँ पे रबड़ ये ज़रूरी है, नया लग रहा है रबड़।
चलिए देखिए स्प्रिंग लग रहा है दोस्तों, यहाँ पे फिटिंग होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए पूरा ये कंप्लीट हो गया है। अब गाड़ी में आपको लगा के और उसके बाद दबा के दिखाते हैं कैसा जंपिंग है दोस्तों। पूरा प्रॉपर हो चुका है, देखिए चकाचक हो गया है। इसमें रड बिट सारा चीज़ चेंज हो चुका है दोस्तों। और देखिए यहाँ पे डेट वुड सारा चीज़ जो है डाला जाता है। इस तरह से कितना बार सॉकर बना है सब देखिए डेट डाला हुआ है। तो ये जो है आपका सॉकर बहुत समय तक बनता ही है, कोई दिक्कत नहीं आता है, 6 महीने गारंटी रहती है। तो यहाँ पर देख लीजिए सॉकर हमारा कंप्लीट हो गया। और अब इसका जंपिंग देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये देखिए दम नहीं रहा है दोस्तों। इसके पहले कैसे सॉकर खटाक खटाक कर रहा था, दम उठा के फेंक दे रहा था। यहाँ पर देखिए हाइट भी इसका बढ़ चुका है दोस्तों। अभी देखिए पैर कितना ऊपर जा रहा है। पहले दम हाइट जो था लग रहा था गाड़ी दबा दबा सा लग रहा था, अभी इसका दम हाइट बढ़ चुका है। और जंपिंग आप चलाने में मजा आ जाएगा दोस्तों। आप गड्ढे उड्ढे में या ब्रेकर में आपकी बाइक जाती है, यहाँ पर देखिए अब अगर ब्रेकर में अगर आपकी बाइक जाती है तो आवाज नहीं करेगा, खटखट आवाज नहीं आएगा, तो मस्त मक्खन की तरह चलेगा। और सॉकर का जो प्रोसेस था वो सारा चीज आपको बता दिया दोस्तों। और उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करेगा। किसी तरह का डाउट रहे तो कमेंट कर दीजिएगा। और आज के लिए इतना काफी है दोस्तों।